Now next example of arithmetic operators. In that case, there are two arithmetic operators are tested, multiplication or division operators. In that case, our first expression ke respect mat karo. First expression ke andar three operators available: assignment, division, multiply. Again, assignment, multiplication, division. तो assignment का priority सबसे least है. सबसे पहले operation perform हुई, then perform किया हुआ assignment operations. Before that, before performing assignment operations, सबसे पहले इस expression को solve करेंगे. Then total variables get के इस case में there are two variables a and b. First of all, memory allocation for variable a, memory allocation for variable b. Both are integer types of variables, therefore 2 bytes are allocated for each variables. 2 bytes for A, 2 bytes for B. Like that. Next one, the first expression solve karna hai. First expression ke andar total operators kitne highest priority iska is case mein multiply and division. Multiply and division dono ka priority kaisa? Exactly same priority. Agar kisi bhi expression ke andar सेम प्रायोरिटी ऑपरेटर्स अगर होते देन इनको सॉल्व करें बेस्ड ऑन एसोसिएटिविटी रूल फ्रॉम लेफ्ट टू राइट. लेफ्ट टू राइट रूल के अकॉर्डिंग सबसे पहले लेफ्ट टू राइट सॉल्व किसको करेंगे? डिवीजन. तो डिवीजन के केस में फर्स्ट ऑपरेंड 200, देन सेकंड ऑपरेंड इज आल्सो 200, बोथ ऑफ इंटीजर टाइप्स. बोथ ऑफ इंटीजर टाइप्स. अगर दोनों ऑपरेंड इंटीजर हैं रिजल्ट भी किस फॉर्म में आएगा? रिजल्ट इज आल्सो इंटीजर. 200 को मींस रिजल्ट को इंटीजर में रेफर करने का मतलब क्या है? जनरेटेड रिजल्ट 2 बाइट्स में रिप्रेजेंट होगा अकॉर्डिंग टू इंटीजर. 200 को 200 से डिवाइड करने पर डिवीजन क्या मिलेगा? 1. तो इस केस में फर्स्ट केस में फाइनली ओवरऑल रिजल्ट क्या रिप्लेस होगा स्पेस पर? 1. देन नेक्स्ट वन मल्टीप्लाई. सेकंड टाइम लेफ्ट टू राइट एसोसिएटिविटी रूल के अकॉर्डिंग चांसेस को लेंगे मल्टीप्लाई को. मल्टीप्लाई के केस में फर्स्ट ऑपरेंड क्या है? 1. सेकंड ऑपरेंड इज 200. 1 इज इंटीजर, 200 इज आल्सो इंटीजर, देन रिजल्ट इज आल्सो इंटीजर. 1 मल्टीप्लाई 200 इज आल्सो 200 और 200 ये रिजल्ट कितने बाइट्स में आएगा? According to integers 2 bytes, then 2 bytes means 200 को copy करना possible. Finally, generated result 200 copy किस form variable A में. Finally, variable A के अंदर data किस form में assign हो जाएगा? In the form of binary format. In just this case में binary representation requirement नहीं, इसलिए उन्हें directly represent किया. What is the value of A? A is 200. Here important case is that one, not a previous. Previous normal case था, कोई भी आपको difficulties show नहीं हुआ. But in that case, what is the expected result for that expressions? आपके according previous expression का result क्या था? 200. इस case में भी आपके according क्या रहेगा? 200 divided by 200 is 1. 1 multiply 200 is also 200. But it is not a correct. What is the correct result? Check it. Means कोई भी expression अगर occur हो रहा है, तो सबसे पहले expression को rules के according follow करेंगे या rules के according solve करेंगे, not a directly mathematical rules. अगर directly mathematical rules apply करोगे most of cases में results proper रही होने चांस है, but sometimes or in some cases results may not be expected. In that case, इस expression में भी total 3 operator हैं, लेकिन out of 3 highest priority किसका है? Multiply एंड डिवीजन, देन फाइनली असाइनमेंट. तो सबसे पहले चांस किसको मिलेगा? मल्टीप्लाई एंड डिवीजन के केस में दोनों का प्रायोरिटी सेम है. अगेन अप्लाई करेंगे एसोसिएटिविटी रूल फ्रॉम लेफ्ट टू राइट. तो इस केस में लेफ्ट टू राइट अगर अप्लाई तो सबसे पहले सॉल्व चांस किसको मिलेगा? मल्टीप्लिकेशन. मल्टीप्लिकेशन के केस में फर्स्ट ऑपरेंड क्या? 200. सेकंड ऑपरेंड इज आल्सो 200. 200 मींस इंटीजर मल्टीप्लाई बाय इंटीजर. इंटीजर को इंटीजर से मल्टीप्लाई करने पर रिजल्ट भी किस फॉर्म में आएगा? रिजल्ट इज आल्सो इंटीजर. इंटीजर मींस रिजल्ट विल बी रिप्रेजेंटेड इन द फॉर्म ऑफ 2 बाइट्स. इन द फॉर्म ऑफ 2 बाइट्स. 2 बाइट्स इज इक्विवेलेंट टू 16 बिट्स. दिस इज मीन बाय दैट रिजल्ट्स. इन दैट केस जब भी आप इस रिजल्ट को रेफर करो तो रिजल्ट क्या रहा इसका? मींस इन नॉर्मल केस 40,000.
But since result is represented in the form of integer और integers के केस में 40,000 को assign करना possible क्या not possible because integer का maximum range क्या है maximum range is 32,767 लेकिन result क्या आ रहा है इस केस में 40,000 इंटीजर के अंदर कभी 32,767 से बड़ा नंबर स्टोर करना पॉसिबल देन हाउ टू रिप्रेजेंट इट आपको इस केस में कुछ भी परफॉर्म नहीं करना सबसे पहले नॉर्मल केस में आप एज अ मैथमेटिकल रूल मल्टीप्लाई करोगे मल्टीप्लाई करने के बाद जस्ट इसको इस केस में कैलकुलेट करें इट्स बाइनरी नंबर प्लस ये बाइनरी नंबर कितने बिट्स में असाइन होगा 16 बिट्स में तो पहले बाइनरी निकालेंगे इसका 40,000 का बाइनरी बाइनरी क्या आ रहा है इसका वन जीरो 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 वन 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 जीरो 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 वन जीरो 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 दिस द बाइनरी नंबर ऑफ 40,000 मीन्स अगर इसका हेक्साडेसिमल नंबर निकालो तो हेक्साडेसिमल क्या है 9C40 और 9 का बाइनरी क्या है 1001 सी का सी मीन्स 12 का बाइनरी क्या है 1100 40100 and 00 लाइक दैट देन फाइनली 40,000 को कॉपी या कॉपी कितने बाइट्स में करेंगे रिजल्ट कितने बाइट्स में कॉपी हो रहा है इंटीजर्स के अकॉर्डिंग 2 बाइट्स में तो 2 बाइट मीन्स रिक्वायर्ड बिट्स अवेलेबल बिट्स कितने इसके पास 16 कॉपी भी कितने बिट्स में होगा 16 बिट्स में दिस इज द बाइनरी रिप्रेजेंटेशन ऑफ 40,000 मीन्स लेकिन ऑलरेडी आपके लिए क्लियर है वेल नोन है 40,000 या 40,000 को 2 बाइट्स में स्टोर करना पॉसिबल ही नहीं बिकॉज इसका मैक्सिमम रेंज क्या है 32,767 आपके लिए मैटर नहीं करे मीन्स इसका कन्वर्टेड रेंज क्या आपको सिंपली रूल्स फॉलो करना है एज अ नॉर्मल मैथमेटिकल मल्टीप्लीकेशन के अकॉर्डिंग इसका रिजल्ट क्या कैलकुलेट हुआ 40,000 को जब 2 बाइट्स में स्टोर करा हुआ 16 बिट्स में देन चेक करो इसका साइन बिट क्या फाउंड हो रहा है साइन बिट इज 1 मीन्स नंबर कैसा है पॉजिटिव और निगेटिव निगेटिव नंबर नंबर कैसा है निगेटिव देन निगेटिव नंबर है तो जब इसका डेसीमल नंबर रियल में टेस्ट करो तो रियल में इसका डेसीमल क्या आएगा जिस बाइनरी को अगेन डेसिमल में कन्वर्ट करके ट्राई करो डेस बाइनरी टू डेसिमल रूल क्या है साइन बिट वन इसलिए पहले टूस कॉम्प्लीमेंट निकालेंगे टूस कॉम्प्लीमेंट क्या आएगा इसका सबसे पहले रिक्वायर्ड क्या है इट्स टूस कॉम्प्लीमेंट 0 1 1 1 0 0 0 1 1 1 0 1 1 1 1 1 दिस द वंस कॉम्प्लीमेंट और स्टोर्ड नंबर ऑफ दैट वैल्यू जो भी रिजल्ट है रिजल्ट के केस में कैलकुलेट किया हुआ इट्स वंस कॉम्प्लीमेंट देन टूज कॉम्प्लीमेंट के रिस्पेक्ट में एड कराएंगे 1 1 मीन्स बाइनरी नंबर ऑफ 1 लाइक दैट व्हाट इज द रिजल्ट 1+1 इज 0 कैरीज 1 1+1 इज 0 कैरीज 1 0 1 0 1 0 1 0+1 इज 1 एंड कैरीज 0 तो रिमेनिंग टाइम्स क्या है सेम 1 1+0 इज 1 1+0 इज 1 0+0 0 0 0 1 1 0 जब इसका डेसिमल नंबर निकालेंगे इसका डेसिमल वैल्यू कैलकुलेट हुआ 25,536 प्लस इसका साइन बिट वन था ये डेसिमल डायरेक्टली कैलकुलेट हुआ आफ्टर टूज कॉम्प्लीमेंट तो इसके लिए साइन कौन सा अप्लाई होगा माइनस साइन मीन्स फाइनल इसका रिजल्ट क्या है -25,536 तो इसका फाइनली जब एक्चुअल मल्टीप्लीकेशन होने के बाद मेमोरी में रिप्रेजेंट करें तो इसका रिजल्ट क्या जनरेट हुआ है -25,536 दैट वन लेकिन एक्सपेक्टेड वैल्यू क्या था इस प्लेस पर 40,000 लेकिन 40,000 इंटीजर्स के अकॉर्डिंग और मेमोरी रिप्रेजेंटेशन में इसको 2 बाइट्स में स्टोर करना पॉसिबल नहीं हो इसलिए इसका कन्वर्टेड रेंज क्या है दैट वन देन उसके बाद जब डिवीजन ऑपरेशन परफॉर्म करो तो डिवीजन भी किसके रिस्पेक्ट में हुआ रिजल्ट ऑफ द मल्टीप्लीकेशन और मल्टीप्लीकेशन का रिजल्ट क्या हुआ है दैट तो नेक्स्ट टाइम जब डिवीजन परफॉर्म कराएंगे तो उसका डिवीजन अगेन फर्स्ट ऑपरेंड क्या है इंटीजर सेकंड ऑपरेंड इज ऑल्सो इंटीजर नॉर्मल केस में अगर -25,536 को 200 से डिवाइड करेंगे तो उसका डिवीजन क्या आएगा समथिंग -127. लेकिन ऑपरेंड का टाइप क्या है इंटीजर इसलिए रिजल्ट किस फॉर्म में कंसीडर हो ओनली इंटीजर पार्ट तो फाइनली इसका आउटपुट क्या आएगा -127 फाइनल आउटपुट इज -127
127, और वी कैन से रिजल्ट और एक्सप्रेशन का रिजल्ट -127 सबसे पहले आसानी किसमें हुआ, बी में, बी के केस में क्या आएगा -127। देन जब इसका वैल्यू डिस्पिक रहा वैल्यू ऑफ ए बी, ए का वैल्यू क्या आएगा 200 और बी का वैल्यू -127, फाइनल रिजल्ट क्या हुआ 200, -127, क्लियर।